हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे न्यू वीडियो साथ में। आज की वीडियो होने वाली है हमारी बजाज डिस्कवर 125 के ऊपर। तो इसमें आपको प्रॉब्लम बता दूं, ये जो है गाड़ी कहीं पे बाहर खुलवाई थी कस्टमर ने और इसका पूरा इंजन रिबिल्ड किया था, मतलब पूरा इंजन इसका कसा था। ठीक है, इसका जनरली सारा काम हुआ है इसमें। हाँ ठीक है, तो इसमें आपको प्रॉब्लम बता दूँ कि जो है कस्टमर का ये कहना है, और जब भी गाड़ी को वो स्टार्ट करते हैं चलाते हैं तो चलाते समय या फिर स्टार्ट करते समय गाड़ी में से जो है काफ़ी भद्दा साउंड निकल के आ रहा है। ठीक है, और जबकि जो इसमें पूरे पार्ट इसके स्पेयर पार्ट सारे इसमें जो है जनरल तरीके से चेंज हुए हैं। सारे इसके स्पेयर पार्ट्स के जो है चेंज हुए हैं। लगभग 8 से 10 हज़ार रुपये का इसमें मेंटेनेंस आया था, ये मैकेनिक ने इसमें जो है खर्चा किया था। ठीक है, तो आपको मैं इसकी एक बार स्टार्टिंग दिखा देता हूँ कि इसमें जो है वो आवाज़ कौन सी है जो कि काफ़ी डिस्टर्ब कर रही है। 8-9 हज़ार लगाने के बाद में भी आवाज़ आ रहा है गाड़ी के अंदर से। जैसे मैं चाबी को ऑन करता हूँ और यहाँ मैं आपको इंजन साउंड चेक करा देता हूँ। देखो यहाँ पे इस तरीके का जो है गाड़ी साउंड निकाल रही है। मैं आपको चेक करा रहा हूँ। ठीक है, ये साउंड निकाल रही है जैसे कि टाइमिंग चेन लूज हो जाती है ना, और तुरंत ये बंद हो जाती है। ठीक है, बंद होने की भी इसमें जो है शिकायत बता रहे थे हमारे कस्टमर जो है कि जब से मैं गाड़ी लेके आया हूँ ठीक करा के, ये बंद होने की शिकायत दे रही है। और दूसरा बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रही है। अभी ये गाड़ी इसकी मतलब ठंडी है, अभी चली वाली नहीं है। जब भी आवाज़ हो रही है, जब चल जाती है लगभग 8, तो ये बहुत ज़्यादा साउंड करती है गाड़ी के अंदर। ठीक है, तो इसमें आपको प्रॉब्लम बता दूँ मैं कि इसका इंजन कसते टाइम इसमें थोड़ा सा कहीं पर कमी छोड़ दी मैकेनिक ने, उसको जो है वो नोटिस नहीं कर पाया। हालांकि वहीं के वहीं इसका जो मैकेनिक ने इसका इंजन किया था वहीं के वहीं इंजन आवाज़ कर गया था, पर उसकी समझ में कुछ आया नहीं। तो उन्होंने क्या उसके समय मांगा था, वो बोल रहा था कि कल लेके आना। ठीक है, तो मैं कल कर दूँगा। तो फिर कस्टमर वहाँ पर गाड़ी दिखवाई नहीं, सीधा जो है हमारे पास में लेके आए थे। और हम भी इसको चेक करेंगे क्योंकि हमने भी कस्टमर को ये बोल दिया है कि गाड़ी हमको लगभग 1-2 घंटे का टाइम चाहिए। ठीक है, इस कमी को जो है सॉल्व करने के लिए। तो सीधा चलते हैं, इसकी को हमको जो है इसकी टंकी रिमूव करनी पड़ेगी, टंकी खोलनी पड़ेगी, और उसके बाद में इसका टैपेट कवर खोलना पड़ेगा। ये जो है ये खोलना पड़ेगा इसका। तो चलिए चलते बिना देरी के खोलते हैं इसकी टंकी और इसकी सीट खोल लेते हैं। उसके बाद बताता हूँ उसके अंदर कमी असल में है क्या है। तो यहाँ मैंने इसकी जो है फ्यूल टैंक ओपन कर दी है और सीधा खोलते हैं इसका टैपेट कवर। ठीक है, टैपेट कैप भी बोल सकते हो उसे जो है आप जो है। तो इसके 4 वोल्ट इसके हम जो है खोल लेते हैं। और यहाँ से ये गाड़ी रिपेयर होकर आई है, वहाँ पे भी काफ़ी जो 3 दिन का टाइम लिया था उन्होंने इसका इंजन करने का। ठीक है, जैसे हमारे जो कस्टमर बोल रहे थे लगभग 3 दिन लग गए थे इसमें। उसके बाद में इसकी आवाज़ निकली थी तो और समय मांगा था उस मैकेनिक ने। तो हमारे कस्टमर थोड़े से नाराज़ हो गया था क्योंकि पैसा उनका बहुत ज़्यादा वेस्ट हो गया था इसके अंदर। उसके बाद में भी वो काफ़ी जो है इससे गाड़ी से और मैकेनिक से संतुष्ट नहीं हो पाए। ठीक है, तो सीधी जो है गाड़ी हमारे पास में आई है और देखते हैं, हम भी कोशिश करके देखते हैं इसके अंदर जो है एक्चुअली में आवाज़ है क्या है। वैसे यहाँ तक मेरा गैस ये करता हूँ मैंने, ये 2-3 बार जो फॉल्ट आ चुका है। ठीक है, तो इसकी केम साफ्ट के आसपास में ये फॉल्ट है, ये केम साफ्ट के आसपास है। और मैं पक्का श्योर नहीं हूँ, पर मैं एक अंदाज़ बताऊँगा। खोलने से पहले इसको खोल लेता हूँ पहले मैं, उसके बाद मैं आपको बता दूँगा कि इसके अंदर जो एक्चुअल में कमी है क्या है। ठीक है, तो यहाँ मैं खोल लेता हूँ। एक बोल्ट बाकी है इसका, निकालो इसको, उधर निकाल देना इसको उधर। तो यहाँ हमारा जो है फ्यूल कैप खुल चुका है, सॉरी टैपेट कवर। दोस्तों वीडियो आपको एंड तक देखनी है, आपको वीडियो स्किप नहीं करनी है, क्योंकि ऐसे फॉल्ट गाड़ियों के अंदर आते रहते हैं और हम जो है ऐसे फॉल्टों को सॉल्व करते रहते हैं। हमारा यही प्रयास रहता है कि हम जो है कस्टमर से समय लेके हमको जो फॉल्ट सॉल्व करना है तो करना है। ठीक है, गाड़ी हम जो है ऐसे नहीं देते कि भाई आप ले जाओ कल ले आना, ऐसा नहीं है। हम फॉल्ट सॉल्व करके ही देते हैं। ठीक है, और देखते हैं। तो यहाँ मेरा जो है यहाँ खुल चुका है और देखो यहाँ पे इसकी पूरा जैसे कि बता रहे थे ग्राहक, मैंने इसमें पूरा अपने सामने काम कराया था। इसके जो है टेंशनर वेंसर सारे इसमें नए डले हुए हैं। पूरा मतलब जो इंजन असेंबल किया था तो उसके अंदर जितने भी स्पेयर पार्ट्स हैं, क्रैंक असेंबली वगैरह, टाइमिंग चेन वगैरह और रॉकर जिसमें देखो रॉकर इसमें जो है नए डले हुए हैं। ठीक है, यहाँ पर टाइमिंग चेन भी इसमें नई डली हुई है क्योंकि टाइमिंग चेन का इसमें साउंड है ही नहीं है। ठीक है, सबसे बड़ी बात होती है जो साउंड निकल के आ रहा है इंजन के अंदर उसको पहचानना और उसको जो है ऑब्जर्व करना कि इसका जो है ये साउंड किस चीज़ का आ रहा है, और उसी चीज़ को हम खोल के सही कर देंगे। ठीक है, कई बार क्या था हमको साउंड समझ में आता नहीं है, गाड़ी को हम खोल देते हैं। तो ऐसा जो है आप पहले समझो फॉल्ट क्या है गाड़ी के अंदर, आवाज़ किसकी है, टाइमिंग चेन की है, या फिर क्रैंक असेंबली की है, या फिर पिस्टन की है, या फिर कुछ और चीज़ की है, रॉकर की है। वो आपको आवाज़ ऑब्जर्व करनी पड़ेगी, तभी आप इस फॉल्ट को सॉल्व कर पाओगे, ये चाहे वो किसी भी इंजन का साउंड हो। ठीक है, तो मेरा ये अनुभव लगभग 14 साल का एक्सपीरियंस है, उसके अकॉर्डिंग मैं जो है ये वीडियो बना रहा हूँ आपके लिए। ठीक है,
तो दिखाता हूँ आपको मैं। देखो यहाँ पे इसमें क्या है, इसकी देखो मैं बता दूँ आपको। यहाँ पे एक तो देखो एल की का बोल्ट, जो इसकी एल की जो 6 की एल की का बोल्ट है, इसके पीछे एक वाशर लगा हुआ है। देखो यहाँ पे ये वाशर उल्टा लगा हुआ है, ठीक है, दिख रहा होगा आपको। जो है इसमें एक खांचा बना हुआ है, ठीक है, वो खांचा जो है केम साफ्ट की तरफ आना चाहिए, यानी जो है केम साफ्ट सॉकेट है उसकी तरफ आना चाहिए, पर यहाँ पे जो उल्टा लगा दिया है। इसमें जो है छोटी सी गलती छोड़ दी है, और छोटी सी गलती ही काफ़ी बड़ी बन गई है कस्टमर के लिए, ठीक है, और मैकेनिक के लिए। अब मेरे को तो आश्चर्य इस बात का है कि उन मैकेनिक भाई साहब ने जो गाड़ी कसी है, पर उनको यही समझ में नहीं आया कि जो हमने जो बोल्ट में बोल्ट नहीं, नट वाशर, मैं वाशर को उल्टा लगा रहा हूँ या सीधा लगा रहा हूँ, ठीक है, कस दिया और गाड़ी को हैंड ओवर कर दिया कस्टमर को, ठीक है। तो आपको छोटी छोटी चीज़ों को काफ़ी बारीकी से चेक करना है, ठीक है। काफ़ी बड़ी बड़ी समस्या बन जाती हैं अगर ये यहाँ पे। इसकी कई केसों में क्या होता है, गाड़ी लंबा चल जाती है तो यहाँ से केम साफ्ट बेकार हो जाती है, उसके कारण उसमें खर्चा बहुत ज़्यादा इंक्लूड हो जाता है ग्राहक का, ठीक है। तो देखते हैं, पहले खोलते हैं इसको। तो पहले इसका 6 की अलंगी का बोल्ट खोल लेते हैं, इसके बाद में बताता हूँ उसमें जो है। यहाँ ये बोल्ट खोल दिया हमने। अब जब भी इंजन कसो तो उसकी बारीकी से जांच करो, उसकी बारीकी से उसको जो है समय लेके फिट करो, ठीक है। तो देखो यहाँ पे इसकी केम साफ्ट जो होती है, इसकी साफ्ट थोड़ी सी बाहर निकली होती है इस रोलर की वजह से, ठीक है, और ये जो है उल्टा डाल दिया, ठीक है। तो इसका जो कसाव है वो प्रॉपर कसा नहीं, आपको जो है इस तरीके से लगाना है, ठीक है। ये वाशर इस तरीके से लगाना है आपको, जो है ये वाशर इस तरीके से नहीं लगाना है, ठीक है। ये खांचे वाला इसमें खांचा बना हुआ है, ये केम साफ्ट की तरफ आएगा, ठीक है। पहले मैं इसको कस देता हूँ, उसके बाद में जो है साउंड चेक करेंगे कि इसका जो साउंड वही है या फिर चेंज हो गया। तो दोस्तों हमने 6 की अलंगी का बोल्ट टाइट कस दिया है। मैं इसका टैपेट कवर करके जो है गाड़ी को स्टार्ट करूँगा, क्योंकि ऐसे स्टार्ट करूँगा तो सारा टाइमिंग चेन के जरिए जो है ऑयल बाहर निकल जाएगा सारा। पहले इसको टाप को कसूँगा, उसके बाद में साउंड को चेक करेंगे। तो दोस्तों हमने सारा सिस्टम इसका कस दिया है और गाड़ी करते हैं स्टार्ट और देखते हैं इसका साउंड क्या कर रहा है। चाबी करते हैं ऑन। तो यहाँ पे गाड़ी में कोई नॉइज़ नहीं है, साइलेंट चल रहा है इंजन। देखो यहाँ पे एकदम सुना देंगे आपको आवाज़, एकदम मस्त आवाज़ है गाड़ी की, ठीक है। ये छोटी छोटी प्रॉब्लम काफ़ी दिक्कत देती हैं। मेरा मानना ये है कि आप जब भी इसका इंजन रिबिल्ड करो तो आपको ध्यान से इसका जो है हर पार्ट कसना है, ठीक है, क्योंकि कस्टमर को काफ़ी दिक्कतें होती हैं और कस्टमर का काफ़ी सारा पैसा लगता है, ठीक है। तो आपकी ज़िम्मेदारी बनती है कि उसका जो है काम एकदम जेन्युइनली करना, ठीक है, उसको ग्राहक को संतुष्ट करना। तो दोस्तों अगर बड़ी वीडियो हमारी जो आपके लिए हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को जो है लाइक करें। अगर चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करते हैं। मिलते हैं फिर एक वीडियो साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, भारत, वंदे मातरम।